أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين بحث ہماری آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین کے ذیل میں چل رہی تھی اور نعبد عبادت اس کا مطلب بیان کیا تین مطالب بیان کیے تین میننگز میں تین معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے اور مزید اس کی ڈیٹیل آگے انشاءاللہ تفصیل سے بیان کریں گے اسی عبادت کے ذیل میں ہماری گفتگو کنٹینیو رہے گی یہ جو دو سینٹنس ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تھوڑا عربی کے حساب سے اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں ایک ہوتا ہے فعل ایک ہوتا ہے فاعل ایک ہوتا ہے مفعول فعل یعنی کوئی بھی کام ایکشن اس کو کہتے ہیں فعل جو ایکشن کرنے والا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں فاعل اور بعض اوقات کسی چیز کے اوپر وہ کام کیا جا رہا ہوتا ہے مثلا قرأت الکتابہ میں نے کتاب کی قراءت کی تو قرأ فعل ہو گیا تو میں اور کتابہ مفعول یعنی کتاب کی قراءت کی تو کچھ ایسے فعل ہوتے ہیں جس کے لیے مفعول ہوتا ہے کچھ ایسے فعل ہوتے ہیں جس کے لیے مفعول نہیں ہوتا ہے جیسے میں گیا یہ اس کے لیے مفعول کی مفعول کمپلسری نہیں ہے بلکہ مفعول نہیں ہے اس کا تو یہ ہوتا ہے فعل فاعل اور مفعول اب ہماری جو میں اس میں زیادہ تفصیل نہیں بیان کرنا چاہ رہا ہوں اب ہماری جو گفتگو ہے یہ دو سینٹنس یہ آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین اصل میں ٹیکنیکلی جو اس کی عبارت ہے وہ یوں ہوتی ہے نعبدک و نستعینک نعبدک یعنی میں عبادت کرتا ہوں کا یہ جو کاف ایڈ کیا میں نے نعبد میں یعنی تیری عبادت کرتا ہوں تو اصل ایکچوئل اس کا استعمال اس طریقے سے ہونا چاہیے تھا نعبدک و نستعینک کہ میں تجھ سے مدد کو طلب کرتا ہوں نستعین اب جو تھوڑی بہت گرامر جانتے ہیں ان کے لیے میں ایک جملہ کہہ دوں کہ نستعین کا جو ایکچوئل ورڈز ہیں فیل کے وہ ہے آن عین واو نون آن یعنی مدد آن یعنی مدد تو یہ الف یہ جو سین تے اس کے اوپر ایڈ ہو گیا نستعین میں تو یہ جب اس ان الفاظ کے ساتھ آئے تو طلب کے معنی ہوا کرتے ہیں جیسے استفہام استفہام کے ایکچوئل ورڈز کیا ہیں فے ہے میم فہم استفہام کا مطلب کیا ہے فہم کو طلب کرنا فہم کو حاصل کرنا سمجھ کو حاصل کرنا تو یہ جو سین تے یا الف سین تے جس کے سٹارٹ میں ایڈ ہو جاتا ہے تو اس کے یہ اس کے اندر اس کی طلب کا معنی اس کے اندر آٹومیٹک آ جاتا ہے یہاں پر بھی اسی طریقے سے ہے نعبدو کا یعنی میں تیری عبادت کرتا ہوں ونستعینک اور میں تیری مدد نہیں کرتا ہوں
नुईनो होता मसलन तो मैं तेरी मदद करता हूँ, नस्ताईन यानि मैं मदद को तलब करता हूँ तुझसे, तुझसे मदद को तलब करता हूँ। अच्छा अब ये आगे जाके इसको इस नुक्ते को बयान करूँगा मैं कि फिर क्यों इसको जब असल एक्चुअल नाबुदू का और नस्ताईनों का था तो फिर क्यों इया का नाबुदू व इया का नस्ताईन बना, इसको आगे जाके आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। अच्छा एक नुक्ता, दूसरा नुक्ता काबिल तवज्जो देखें कि हम दोबारा से सूरह हम स्टार्ट करते हैं, उसका तर्जुमा पढ़ता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि तमाम तारीफें खुदा की खुदा के लिए है कि जो रब्बुल आलमीन है, अर्रहमान रहीम जो रहमान है और रहीम है, मालिक यौमिद्दीन जो क़यामत का मालिक है। अब आप तर्जुमा देखिएगा, अभी तक आप किस्सा पढ़ रही हैं, किस्सा पढ़ रहे हैं, किस्सा पढ़ रहे हैं आप कि हम तमाम हम्द अल्लाह के लिए है जो रब्बुल आलमीन है, रहमान और रहीम है, मालिक यौमिद्दीन है, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं थर्ड पर्सन के हिसाब से बोल रहे हैं, हम सेकंड पर्सन के हिसाब से गुफ्तगू नहीं कर रहे हैं। एकदम टोन चेंज हुआ, स्टाइल चेंज हुआ। इया का नाबुदू, तेरी इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद को तलब करते हैं। तो अब यहां पर देखें सेकंड पर्सन में हम ट्रांसफर हो गए, थर्ड पर्सन से सेकंड पर्सन में ट्रांसफर हो गए। देखा आपने, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए जो रहमान और रहीम है, क्योंकि आप जिससे मुखातब होते हैं उसको ये नहीं कहते हैं। मिसाल के तौर पर आप अपने बेटे से अगर मुखातब हैं, अपने भाई से, अपने वालदेन से मुखातब हैं, तो भाई या वालदेन को ये नहीं कहते कि माँ ने खाया, भाई ने खाया, वालिद ने खाया, नहीं आपने खाया। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन, ये सब का सब थर्ड पर्सन चल रहा है, ये सब का सब थर्ड पर्सन है। तमाम तारीफें खुदा के लिए जो रहमान है, रहीम है। लेकिन ये थर्ड पर्सन है, एकदम चेंज किया, इया का नाबुदू व इया का नस्ताईन, कि तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद को तलब करते हैं। अच्छा अब इस स्टाइल के चेंज होने की वजह क्या है, क्यों ये सेकंड पर्सन से थर्ड पर्सन में आयत ट्रांसफर हो गई इस अंदाज से। खूब अब यहाँ आगे खोई ने आगे तबाह तबाही ने भी दी, और ज़ाहिरन मुमकिन है कि उससे पहले उलमा ने ये बयान की होगी। आगे खोई ने दो वजह बयान की है, दो पॉसिबिलिटीज बयान की है थर्ड पर्सन से सेकंड पर्सन में चेंज करने की। अब हम इसको बहरहाल एहतमाल के उनवान से बयान करते हैं, अगर आपको इत्मीनान आ जाए तो आप यकीन के साथ बयान कीजिएगा, हम मैं अगर यकीन आ गया तो यकीन के साथ बयान करेंगे, लेकिन एक पॉसिबिलिटी के हिसाब से बयान करते हैं। आखिर ने दो वजह बयान की, और जो पहली वजह है वो तो बहुत ज़्यादा मैं कन्वेंस नहीं हूँ, लिहाजा उसको मैं छोड़ ही देता हूँ, लिहाजा एक ही वजह आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ मैं कि जो आखिर ने वजह बयान की। अब आखिर ने तो ये नहीं लगा मुझे कि उन्होंने एज अ पॉसिबिलिटी बयान किया हो, लेकिन बहरहाल पॉसिबिलिटी के इनवान से हम डिस्कस करते हैं कि ये पॉसिबिलिटी हो सकती है थर्ड पर्सन से सेकंड पर्सन। मैंने शायद पहले थोड़ी सी ताबीर गलत इस्तेमाल की कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन थर्ड पर्सन है, इयाका नअबुदु व इयाका नस्ताईन सेकंड पर्सन है, यानी सेकंड पर्सन यानी मुखातब।
तो शुरू की जो आयत है वो थर्ड पर्सन के उनवान से बात की जा रही है, और फिर टोन और स्टाइल चेंज हुआ और अब मुखातब करके बात की जा रही है। तो अब इसकी वजह क्या है? आखिर ने जो वजह बयान की, और जाहिर तकरीबन आगे तबाही की भी इसी किस्म की कोई वजह थी, और एहतमाल ये कि बाकी उलमा ने भी ये वजह बयान की होगी। वजह क्या है? वजह यह है कि इबादत क्या है, इबादत की हकीकत क्या है? इबादत की हकीकत यह है कि बंदा अपने रब के सामने खाजे और खाशे हो, इस उनवान से कि वो मेरा रब है। देखें ये नुक्ता बहुत इंपॉर्टेंट है। मिसाल के तौर पर हम मुमकिन है प्रिंसिपल के सामने भी बहुत खाजे और खाशे हों, अगरचे कोई उसकी ताज़ीम नहीं है हमारे दिल में, लेकिन मिसाल के तौर पर उसका डर और खौफ की वजह से हम उसके सामने खाजे और खाशे हैं। यहां पर हम जो खुदा के सामने खाजे और खाशे हैं किस उनवान से? इस उनवान से कि वो हमारा रब है और हम उसके अम्र से कायम है, यानी हमारा वजूद उसकी इरादे से, उसकी इज्न से हमारा वजूद है। तवज्जो करें, पर जब इंसान किसी की इबादत करता है, जब इंसान किसी की इबादत करता है तो जिस जात की इबादत हो वो हाजिर होनी चाहिए। गायब की इबादत नहीं कर सकता इंसान, हाजिर जात की इबादत करता है। इसी तरीके से जब इंसान किसी से मदद को तलब करता है वो बंदा कि जो अपनी जात में हाजतमंद है, जरूरतमंद है, अपनी जात में मुस्तकिल नहीं है, खूब अब इन दोनों का नतीजा क्या निकलता है? इन दोनों का नतीजा ये निकलता है कि इंसान जिसकी इबादत करता है वो हाजिर होना चाहिए। इसी तरह इंसान जिससे मदद को तलब करता है वो मुखातब से मदद को तलब करता है, मुखातब से मदद को तलब करता है कि मैं, और फर्ज ये है कि वो खुदा के, जो इंशाल्लाह आगे भी बात आएगी, जो किसी से छुपा हुआ नहीं है, जिसका अहाता है, ताम है अपने बंदे, किस अपने बंदे से, तो लिहाजा नतीजा क्या निकलता है? नतीजा ये निकलता है कि इंसान इबादत करता है मुखातब की, यानी हाजिर की, मुखातब यानी हाजिर, थर्ड पर्सन हाजिर नहीं होता है, सेकंड पर्सन हाजिर होता है। इसी तरह मदद को तलब करता है हाजिर की। तो ये इसको अरबी में कहते हैं इल्तिफात, यानी ये जो चेंज किया मोड को, जो चेंज किया कुरान की आयत ने थर्ड पर्सन से सेकंड पर्सन, ये जो मोड चेंज हुआ इसको कहते हैं इल्तिफात। और वजह क्या बयान हुई? वजह ये बयान हुई क्योंकि इबादत इंसान हाजिर की करता है और मदद जो है वो इंसान हाजिर से मांगता है, लिहाजा ये खुदावंद मुताल ने कुरान में इस वजह से मोड को चेंज किया। खूब अभी एक वजह है जो बयान करने वालों ने की है, लेकिन बहरहाल ये एक एहतमाल है कि शायद इस वजह से ये किया हो। अब तवज्जो करें, अब आइए हम दोबारा उसी दोनों सेंटेंस की तरफ जाते हैं कि या का नाबुदु व या का नस्ताईन। आपकी खिदमत में अर्ज किया कि असल में ये क्या वर्ड्स थे, ये सॉरी वर्ड्स नहीं सेंटेंसेस है, ये दोनों या का नाबुदु वन सेंटेंस व या का नस्ताईन सेकेंड सेंटेंस, ये दो जो सेंटेंसेस है ये इसकी एक्चुअल जो इबारत होती है वो यूं होती है, नाबुदु का
व नस्तईनु का। अच्छा कुरान में तो इस तरह नहीं है, ये जो काफ है नाबुदु का व नस्तईनु का, ये आपकी खदर ने अर्थ किया कि ये मफ़ऊल है, यानी हम मैं इबादत करने वाला हूं तो मैं फाइल हो जाऊंगा, जिसकी इबादत कर रहा हूं वो मफ़ऊल हो जाएगा। मैं मदद तलब करने वाला हूं तो मैं फाइल हो जाऊंगा, जिससे मदद को तलब कर रहा हूं वो मफ़ऊल हो जाएगा। अब ये जो काफ काफ दोनों के एंड में लगे नाबुदू का और नस्ताइनो का, ये दोनों को क्यों तोड़कर पहले लेकर आ गए? तो असल एक्चुअल आयत क्या है, इया का, ये जो का है इया का नाबुदू व इया का नस्ताइन, तो इसको फेल से, नाबुदू जो फेल है, नस्ताइन जो फेल है, इसको इससे डिस्कनेक्ट करके इसको शुरू में लेकर आ गए। अच्छा अब ये काफ खाली नहीं आ सकता है, लिहाजा इसके साथ ऐड कर दिया इया का को, इया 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 को काफ के साथ ऐड करे तो हो जाएगा इया का। अच्छा अब सवाल ये कि क्यों, असल तो नाबुदू को अगर नाबुदू का था और नस्ताइनो का था तो क्यों इया का वन इया का नाबुदू और इया का नस्ताइन में क्यों इया का में पहले कर दिया? तो यहां पर उलमा एक नुक्ता बयान करते हैं, वो नुक्ता क्या है तवज्जो करें। वो नुक्ता ये है कि अगर आपने कहा नाबुदू का, अगर आपने कहा नस्ताइनो का, तो इसका मतलब क्या है कि ए खुदा मैं तेरी इबादत करता हूं, लेकिन तेरी इबादत करता हूं, मुमकिन है मैं बुतों की भी इबादत करूं नाउजु बिल्ला, मुमकिन किसी और चीज की भी इबादत करूं मैं, तो जो क्या, तो ये पॉसिबिलिटी है कि मैं नाबुदू का मैं अल्लाह की भी इबादत करूं और किसी और की भी इबादत। मिसाल के तौर पर आप कहें कि भाई मैंने तुम्हारी मदद की, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि सिर्फ तुम्हारी मदद की, बहुत सो की और की मदद की। लेकिन जब कहा कि इया का नाबुदू, यानी काफ को मफ़ऊल को शुरू में लेकर आ गए, तो अब यहां पर एक स्पेशल खास माना का इस्तेफादा होता है, वो ये कि सिर्फ और सिर्फ तेरी इबादत की, ये जो सिर्फ और सिर्फ, ये इन्हेसार कहते हैं इसको, ये जो सिर्फ और सिर्फ का जो माना आया है, ये कहां से आया, ये याका को डिस्कनेक्ट करके शुरू में लेकर आने की वजह से। नाबुदू का में से काफ को हटा दें और उसको शुरू में लेकर आ जाए इया को ज्वाइन करके, इया का नाबुदू व इया का नस्ताईन, तो ये सिर्फ का माना इस्तेफादा होता है, सिर्फ तेरी ही इबादत करता हूं और सिर्फ तुझी से मदद को तलब करता हूं। तो तवज्जो किया आपने, ये सिर्फ का माना कहां से आया, सिर्फ का माना इसको शुरू में लेकर आके, जब इसको शुरू में लेकर आ गए, इसको फेल से डिस्कनेक्ट करके, यानी मफ़ऊल को पहले लेकर आ गए, तो ये अरबी अदब में बयान किया जाता है, अरबी लैंग्वेज में बयान किया जाता है कि जब इस तरीके से अगर किसी चीज को मुकद्दम कर दिया और पहले लेकर आ गए, तो उससे ये सिर्फ और हसर का माना इस्तेफादा होता है। और अब ये जाहिर एक तफसीली गुफ्तगू है, बस बात वाजी हो गई यहां तक कि हम सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से मदद को तलब करते हैं। अब पता चल गया कि ये सिर्फ का माना कहाँ से आया, सिर्फ का माना ये इयाका को शुरू में, यानी मफ़ऊल को, अगर हम इस्तेलाहन इसको अगर बयान करें तो यूं कहेंगे कि मफ़ऊल को फेल के ऊपर मुकद्दम कर दिया, नाबुदू फेल और फाइल है और काफ मफ़ऊल है, और मफ़ऊल को हमने फेल और फाइल के ऊपर मुकद्दम कर दिया, तो ये हसर का माना इस्तेफादा होता है, यानी सिर्फ का माना इस्तेफादा होता है। अब थोड़ी बहुत इस्तेलाहें भी याद करते रहें ताकि इंशाल्लाह अगर हमारी ये तफसीर चलती रही तो थोड़ी बहुत अरबी से भी, बल्कि अच्छी खासी अरबी से इंशाल्लाह आशनाई हो जाएगी इंशाल्लाह अजीज। हो अच्छा अब आइए हम इसकी थोड़ी सी तफसीर, जो इसकी वजाहत, इन आयात की वजाहत करें थोड़ी सी,
مسند آخوئی نے جو اس کی وضاحت بیان کی کہ شروع میں ہم نے کیا کہا, شروع میں ہم نے کہا الحمدللہ رب العالمین, تمام کی تمام تعریفیں صرف اور صرف خدا کے لیے ہیں, صحیح, تمام کی تمام تعریفیں, یہ صرف کا معنی ہم نے کہاں سے لیا, کیونکہ الف لام جنس ہے اور یہ صرف اور صرف خدا کے لیے مخصوص ہے, تین دلیلیں دی تھی ہم نے اس کے لیے, کوئی بھی اس میں شریک نہیں ہو سکتا ہے, ساری کی ساری ہم صرف اور صرف خدا کے لیے ہو سکتی ہے, کیونکہ وہ جو ہم نے تین دلیلیں دی. تو شروع کی جو آیات ہے وہ کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین, تمام کی تمام تعریفیں خدا کے لیے ہے, ایک پوائنٹ, جو رحمان ہے رحیم ہے, سوری, تمام کی تعریف, تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو رب العالمین ہے, تمام کی تمام عالمین کو پرورش کرنے والا ہے, تربیت دینے والا ہے, پالنے والا ہے, سارا کا سارا اس کے اختیار میں ہے کنٹرول, جو رحمان الرحیم ہے اور مالک یوم الدین ہے, کہ جو یوم الدین کا یعنی قیامت کا مالک ہے. خوب, جب ایک ایسی ذات, ایک ایسی ہستی کے جس کے لیے ہی صرف اور صرف ساری کی ساری حمد ہے, کیونکہ اسی کی ساری قدرت طاقت ہے, وہی اصل خالق ہے, جو تمام عالمین کو پالنے والا ہے, جو رحمان و رحیم ہے, جس کی گرفت اور جس کی حکومت قیامت کے دن بھی ہے, تو وہی لائق عبادت ہے. عبادت یعنی جس کے سامنے انسان خاضع اور خاشع ہو جائے, انسان جس کے سامنے اپنی پیشانی کو زمین پر ٹیک دے, جس کے سامنے انسان حاضر ہو کر اس کی عبادت کرے. خوب, پس چونکہ صرف خدا ہی کی ذات ہے کہ جو کمال مطلق ہے, کمال مطلق یعنی کیا مطلب, کمال پہلے بھی ہم نے بیان کیا تھا, کمال پازیٹیویٹی کو کہتے ہیں, ہر پازیٹیو چیز خدا میں موجود ہے, مطلق یعنی انکنڈیشنل, میرے پاس قدرت ہے, آپ کے پاس قدرت ہے, آپ کے پاس علم ہے, آپ کے پاس حیات ہے, لیکن سب کنڈیشنل ہے, سب لمیٹڈ ہے, سب لمیٹڈ ہے, قدرت بھی لمیٹڈ, علم بھی لمیٹڈ, حیات بھی لمیٹڈ, لیکن خدا نے متعال مطلق قدرت مطلقہ کا حامل ہے, اس کی انلمیٹڈ قدرت ہے, اس کا علم انلمیٹڈ ہے, اس کی حیات انلمیٹڈ ہے. تو جو ایسی ذات ہے وہ لائق عبادت ہے, اسی کی عبادت ہونی چاہیے. یہ جو امیر المومنین سلام اللہ علیہ فرماتے ہیں, اسی نقطے کو مد نظر رکھا جائے کہ امیر المومنین سلام اللہ علیہ جو فرماتے ہیں کہ میں تجھے جنت کی لالچ اور جہنم کے خوف سے عبادت نہیں کرتا بلکہ تجھے لائق عبادت سمجھتا ہوں, وہ در حقیقت یہی سورہ حم کا یہ ٹکڑا ہے, اس سے یہ استفادہ ہو رہا ہے کہ عبادت صرف اور صرف خدا کی ہے, صرف اور صرف خدا ہی لائق عبادت ہے, جو ایسی قدرت مطلقہ, جو ایسی ذات ہے کہ جو ہر شخص کو ہر شے کو پالنے والا ہے, اور اس کے علاوہ جتنے بھی موجودات ہیں, جتنے بھی موجودات ہیں وہ سارے کے سارے فقیر اللہ ہے, فقیر یعنی محتاج, فقیر, اچھا اردو میں فقیر بھیک مانگنے والے کو کہتے ہیں, عربی میں فقیر یعنی محتاج, فقیر اللہ ہے. جتنے بھی موجودات ہیں سارے کے سارے محتاج ہیں, فقیر ہیں خداوند متعال کے.
और अपनी जात में आजिज है, नातवान है। खुदा से अगर डिसकनेक्ट हो जाए तो न हयात है, न कुदरत है, न इल्म है, कुछ भी नहीं है। अगर खुदा से डिसकनेक्ट हो जाए तो सब के सब कनेक्टेड है खुदा की रहमत इलाहिया से, मुत्तसिल है खुदा की रहमत इलाहिया से। जब खुदा की रहमत इलाहिया से मुत्तसिल है तो ये सारे के सारे किसके, खुदा की जात में, खुदा के अंदर, खुदा के सामने आजिज हो जाएंगे। अपनी जात में कुछ भी नहीं है, ये जीरो है अपनी जात में। जीरो किसको कहते हैं? अदम को कहते हैं। अगर खुदा मुझे वजूद ना दे तो मैं, मेरा वजूद खत्म हो जाएगा। एक होता है वजूद, एक होता है अदम। वजूद यानी अदद, अदम यानी जीरो। हो अगर खुदा की अगर जात ना हो तो मैं जीरो हूं। जीरो का मतलब क्या होता है? लाशाए, कुछ भी नहीं, हीच। जैसे आप कहते हैं ना कमरे में कोई मौजूद नहीं है, तो मैं भी कुछ नहीं हूं। मैं तमाम की तमाम मखलूकात इलाही सिफर है, जीरो है, खुदा की जात को छोड़कर। लेकिन अगर उसकी इनायत इलाहिया हो, उसकी रहमत की शुआएं हो, तो हर चीज को जो वजूद देने वाली है वो, यानी मेरा और आपका वजूद उसकी उसकी रहमानियत और रहीमियत और रुबूबियत और कैमूमियत की शुआओं से कनेक्टेड है, शुआओं से कनेक्टेड है। किस तरह? मिसाल के तौर जो रोबोट होता है वो, या मिसाल के जो बच्चों के पास जो गाड़ियां होती है वो किस तरीके से कंट्रोल उसके पास, बच्चे के पास होता है, इसी तरीके से हमारा सारा का सारा कंट्रोल जो किया वो तो सिर्फ गाड़ी चलाने की हद तक बच्चे के पास कंट्रोल है। हमारा हमारा वजूद भी उसी से कंट्रोल है कि अगर वो अगर अपनी इनायत को अगर हटा दे पलक झपकने के लिए तो हम नसीयम मनसिया हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। जीरो का मतलब मर जाना नहीं है। मर जाने में तो हमारी बॉडी यहां पर है और हमारी रूह निकल गई है, ये मर जाना है। मर जाना ये जो को जीरो नहीं है, मर जाना, मर जाना तो क्या है, इंतकाल है कि मेरी रूह इस आलम दुनिया से आलम बरजख में इंतकाल कर गई। तो मर जाना नहीं बल्कि हम जीरो हो जाएंगे, जिस तरीके से हम नहीं थे वैसे हो जाएंगे हम। तो दुनिया की हर चीज इसी तरीके से, हर चीज इसी तरीके से। बस जब ऐसा है तो अब नतीजा क्या निकलेगा? बस नतीजा ये निकलेगा कि कोई भी जात काबिल इबादत नहीं है। जब हर चीज मोहताज है, सब मेरी तरह है, सब आपकी तरह है, अगर से कमाल और नक्स के मरातिब में फर्क है। अंबिया का मर्तबा हमारे मर्तबे से बुलंद है, आयना का मर्तबा अंबिया और हम इंसानों और फरिश्तों से बुलंदतर है, बहुत बुलंद है। लेकिन खुदा के सामने ये सब के सब मुसावी है। किस तरह? बादशाह के सामने वजीर और अवाम सब के सब बराबर हैं। किस एतबार से बराबर है? कि सारे के सारे इस बादशाह की रियाया है, सारे के सारे बादशाह के ऑर्डर पर चलने वाले हैं। सही है, बादशाह की इनायत वजीर के लिए अलग है, बादशाह के खसूसी जगह तवज्जो अपने वजीर के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने शहजादों के लिए अलग है। लेकिन सब के सब का कयाम किससे है? उसी बादशाह से है। यहां पर भी बेआईनी नहीं इसी तरीके से है, अगरचे कमाल में हम में और आयमा और अंबिया और जो औलिया हैं वो मर्तबे में हमसे बहुत ज्यादा बुलंद है, लेकिन खुदा के सामने सब मुसावी है। खुदा के सामने सब मुसावी, बात वाज़े, खुदा की निस्बत सब के सब फकीर और मोहताज हैं। बस यहां पर आगे चीज, आगे कोई ने एक इबारत इस्तेमाल की है, उस इबारत को मैं पढ़कर जो इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दूं। बात तकरीबन बयान की मैंने, लेकिन ये इस्तेलाह थोड़ी सी एक अच्छी खूबसूरत इस्तेलाह है।
कि तश्तरिको फी सिफतिल अज्जिल लाजिमा लिल इम्कान है, कि सारे के सारे मुमकिनात मुमकिनात खुदा वाजिबुल वजूद है, सिर्फ एक वाहिद खुदा की जात है जो वाजिबुल वजूद है, यानी जिसका वजूद कंपल्सरी है, वाजिब यानी कंपल्सरी, वाजिबुल वजूद यानी कंपल्सरी, सिर्फ खुदा की जात है जो वाजिबुल वजूद है, बाकी सब क्या है मुमकिनुल वजूद है, यानी जिनका वजूद पॉसिबल मुमकिन है। खुदा ने अगर जब तक खल्क नहीं किया था तो खुदा मजबूर नहीं था खल्क करने पर, उसने एक हम पर एहसान किया कि हमको वजूद अता किया, हमको वजूद अता किया, तो ये सब के सब मुमकिन है। अगर कि मैंने आपकी खदमत में अर्ज किया कि कमाल और नक्स में डिफरेंस है, मिसाल के तौर पर जो कि वो मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम कामिल इंसान है, इंसान के एतबार से कामिल है, लेकिन खुदा के सामने वो मोहताज है, फकीर है। हो बस जितनी भी मुमकिनात है ये सब के सब एक सिफत में कंबाइन है, सब के सब कौन सी सिफत में, कि सब के सब आजिज हैं, और ये इम्कान के साथ अटैच है, जो जो चीजें मुमकिनुल वजूद होती है या जो वाजिबुल वजूद ना हो उस मुमकिन के अंदर अटैच है कि वो आजिज होंगे। अगर उसकी जात में अगर इम्कान है यानी मुमकिनुल वजूद है तो अब मुमकिनुल वजूद की जात में साथ साथ अटैच है कि वो हतमन जो आजिज होंगे, वो मोहताज होंगे अपने खालिक के, अपने मालिक के, अपने रब के। तश्तरे को वो सारे के सारे मुमकिनात मुश्तरक हैं अज्ज की सिफत में, ऐन जीम जे आजिज से अज्ज, यानी आजिजियत की सिफत में सारे के सारे मुमकिन मुमकिन वजूद मुश्तरक है, वो आजिज की सिफत जो इम्कान के साथ कंबाइन है, जो इम्कान के साथ लाजिम है, जो इम्कान के साथ हमेशा मुत्तसिल है, जहां जहां इम्कान है वहां पर आजिजियत आएगी। इम्कान खुदा की सारी मखलूकात के अंदर जो को इम्कान है सिर्फ खुदा की जात है जो वाजिब है, वाजिब इम्कान के मुकाबले में है, अगेंस्ट में है, वाजिब यानी खुदा की जात, इम्कान यानी हमारे अंदर इम्कान है, हमारे हमारे वजूद में इम्कान है, लिहाजा मुमकिन कहलाते हैं। खूब इसके लिए अगर कोई दो आयतों को भी लेकर आते हैं, अच्छा इस तरह जो थोड़ी बहुत हम साथ साथ कुरान की आयत भी हम तिलावत करते रहें तो ये भी एक तफसीर ही चलती रहे हमारी। अला लहुल खल्क वल अम्र तबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन, अला आगा हो जाओ, लहुल खल्क वल अम्र उसी अल्लाह ही के लिए है खल्क करने की सिफत और अम्र की सिफत। अच्छा इंशाल्लाह अम्र पे बाद में डिस्कस करेंगे कि ये अम्र मुख्तलिफ मीनिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको इंशाल्लाह बाद में देखेंगे। बस हुक्म देना, खल्क करना, हर चीज सिर्फ और सिर्फ किसके साथ मखसूस है, लहू खुदा के लिए, अला लहुल खल्क, सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 54, अला लहुल खल्क वल अम्र तबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन, या सूरह नूर की आयत नंबर 42, वलिल्लाहि मुल्कु समावाती वल अर्ज, वलिल्लाहि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही के लिए है आसमानों और जमीन का मुल्क, मुल्क यानी बादशाहत, जो बादशाह होता है वो मालिक होता है, उसी का ही मुल्क मुमलिकत है, उसी की हुकूमत है, उसी का कंट्रोल है, लिल्लाह है अल्लाह ही के लिए। लिल्लाह है मुल्क समावाती वल अर्ज़ वा इलल्लाहिल मसीर, और सबको उसी की तरफ पलट कर जाना है, सबको उसी की तरफ पलट कर जाना है, एंड कंट्रोल सारा का सारा खुदावंद मुताल की जात है।
बस तवज्जो क्या आपने, और बेहतर था क्या कोई यहाँ पर अगर वो वाली आयात को लेकर आ जाते तो और ज़्यादा जो वो बात वाज़ेह तर हो जाती। जैसे सूरह फातिर की आयत नंबर 15, या अय्युहन्नास, अगरचे ये सिर्फ लोगों से मुखातब है, या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह, ए लोगो तुम सब के सब जो अली अल्लाह की तरफ फकीर हो, मोहताज इलल्लाह हो, वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, सिर्फ और सिर्फ खुदा ही है जो बेनियाज है, गनी है और जिसकी हम्द है। बस नतीजा क्या निकला, बस नतीजा ये निकला कि कोई भी खुदा की सल्तनत, खुदा के अमर, खुदा की हुकूमत में खुदा के साथ कोई भी झगड़ नहीं सकता है, मुकाबले में नहीं आ सकता है, क्योंकि रिश्ता ही तवज्जो करें। एक एक नुकता आपकी खिदमत में यहाँ पर अर्ज करूँ। देखिए, जब कभी किसी चीज़ के साथ टकराया जाता है ना, तो वो हकीकत में एक होना चाहिए, हकीकत में एक होना चाहिए। मिसाल के तौर पर एक मुल्क दूसरे मुल्क से लड़ रहा है, तो ये दोनों मुमकिनुल वजूद है, ताकत है एक दूसरे से लड़ने, तो दोनों मुमकिनुल वजूद की हकीकत में मुश्तरक हैं। एक मुमकिन दूसरे मुमकिन से जंग कर सकता है, तआरुज कर सकता है, तनाज़ो कर सकता है, लड़ सकता है, झगड़ा कर सकता है, लेकिन यहाँ तो हकीकतें ही मुख्तलिफ हैं। वो वाजिबुल वजूद है, हम मुमकिनुल वजूद हैं, हम सबका वजूद ही उसी की शुआओं और रोशनियों से जो वो हमारा वजूद मुत्तसिल है, तो कैसे यहां पर जो झगड़ा हो सकता है। पर झगड़ा माकूल नहीं है, लॉजिकल नहीं है, यानी मुमकिन है एक चूहा शेर के साथ लड़े और लड़ने के बाद वो चूहा हलाक हो जाएगा, असल मुर्दा हो जाएगा, उसका कीमा निकल आएगा, लेकिन तसव्वुर किया जा सकता है, तसव्वुर किया जा सकता है, लेकिन यहां असल तसव्वुर नहीं हो सकता है, इसलिए कि ये मुमकिनुल वजूद है, वाजिबुल वजूद है। और मुमकिनुल वजूद का मतलब क्या है, मुमकिनुल वजूद का मतलब ये कि वो उसकी शुआओं से ही खुद इसका वजूद है, यानी वो अपनी शुआ को डिस्कनेक्ट कर देगा तो खत्म हो जाएगा, वो शुआ को अगर डिस्कनेक्ट कर दे तो खत्म हो जाएगा, असल लॉजिकल नहीं है, माकूल नहीं है। बस नतीजा ये निकलता है कि मोमिन जो है वो सिवाय खुदा की किसी की इबादत नहीं करता, और यानी क्यों मोमिन, यानी जो ऐसा ईमान रखेगा, यानी ये तो खुदा की जात है। अब मुमकिन आप कहें कि भाई लोग बुतों की भी इबादत करते हैं, वो ये बुतों की इबादत करते हैं, वो मारिफत ना होने की वजह से है, वरना लायक इबादत सिर्फ सिर्फ खुदा की जात है, क्योंकि उसकी तफसीली बयान की आपकी खिदमत में। बस मोमिन जो अल्लाह पर ईमान रखेगा वो गैर खुदा की इबादत नहीं करेगा और गैर खुदा से मदद को तलब नहीं करेगा। क्यों? इसलिए गैर खुदा के अलावा जो भी है वो सारे के सारे मोहताज है अपनी हर चीज में, लिहाजा वो गैर खुदा से मदद को तलब नहीं करेगा। यहाँ पे एक छोटा सा नुकता आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं मैं, कि तवज्जो करें कि तौहीद की हमने हमेशा कहा कि बहुत सारी अकसाम हैं, ये दो अकसामों को यहाँ पर तवज्जो करें। तौहीद दे इबादी और तौहीद इस्तेआनी। तौहीद इबादी यानी सिर्फ और सिर्फ खुदा की इबादत, तौहीद इस्तेआनी यानी सिर्फ और सिर्फ खुदा से मदद को तलब करना। वाज़े है ना ये बात कि कुरान की आयत से यही इस्तेफादा हुआ, सिर्फ और सिर्फ खुदा ही की इबादत तो ये कहलाएगा तौहीद इबादी, सिर्फ और सिर्फ खुदा से मदद तो ये हो जाएगा तौहीद इस्तेआनी। यहां पर एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, वो नुक्ता तवज्जो करें कि देखिए
खूब तौहीद इबादी तो बात वाज़ह है, तौहीद इस्तियानी में मुमकिन है। शुबा हो उसको हम थोड़ा सा वजा उसकी थोड़ी वजाहत कर दें। कहते मदद को तलब करना, अगर कोई ने आगे जाके इस पे तफसीली गुफ्तगु की है और देखेंगे अगर हमें मौका हुआ और मुनासिब लगा तो फिर हम इस पे डिस्कस करेंगे क्या यह ज़रूरत है या ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुमकिन हम थोड़े तफसील से हट जाएं, लेकिन बहरहाल अच्छी गुफ्तगू है। बहरहाल तवज्जो करें, बाज ऐसी चीज़ें हैं जो सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए और गैर के लिए तसव्वुर नहीं की जा सकती है, जैसे इबादत, जैसे इबादत खुद गैर के लिए तसव्वुर नहीं की जा सकती है, पॉसिबल नहीं है गैर की इबादत। हाँ, जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, ऐसा नहीं कह रहा हूं कि नहीं हो सकती, नहीं, करने वाले तो कर रहे हैं, खुदा की अपने बुतों की इबादत करने वाले कर रहे हैं, या जिसकी जो परस्तिश कर रहा है उसकी परस्तिश करने वाले परस्तिश कर रहे हैं, लेकिन असली मफहूम के एतबार से इसको अगर हम हकीकी तौर पर अगर हम समझें तो खुदा के अलावा कोई भी इबादत का काबिल नहीं है, इबादत के लायक नहीं है, सिर्फ और सिर्फ खुदा ही के लिए इबादत है और किसी के लिए इबादत नहीं है। खूब मदद को तलब करना, खूब आपने बच्चे से कहा मुझे पानी ला दो, खूब आपने बच्चे को बच्चे से मदद को तलब किया या नहीं किया, कतन कल तलब किया। खूब इसमें अब दो ऑब्जेक्शन या दो सवाल, एक सवाल कि क्या इया का नस्ताईन से कॉन्ट्रडिक्ट है ये, हम नमाज अभी पढ़कर आए और कहा कि खुदा तेरे अलावा किसी से मदद नहीं तलब करता, और हमने अपने बच्चे को अपने बेटे को कहा कि भाई पानी ला दो मुझे, इबादत कर करके हलक खुश हो गया मसलन, तो ये जो वो हमने इया का नाबुद वही सॉरी इया का नस्ताईन के अगेंस्ट काम किया, ये एक नुक्ता। दूसरा नुक्ता, इया का नस्ताईन में हमने पढ़ा कि सारी की सारी ताकत उसके बाकी सब मोहताज है, तो फिर तो असलन कोई मदद करने की सलाहियत भी नहीं रखना चाहिए, ये तो होना हो ही नहीं सकता है कि कौन कैसे किसी की मदद करेगा, सारे के सारे मोहताज हैं। और जवाब वाजे है, पहले दूसरे का जवाब दे दें कि चूंकि खुदावंद मुताल ने इंसान को ताकत दी है, कुदरत दी है, इख्तियार दिया है, लिहाजा दूसरे भी एक दूसरे की मदद कर सकते हैं, लिहाजा इम्पॉसिबल नहीं है, बल्कि इम्पॉसिबल क्या, देख रहे हैं हम सब एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, पूरा सिस्टम ही इसी के ऊपर बना हुआ है। आप बाहर से रोटी लेकर आए, आप बाहर से खाना लेकर आए, आप अब ये पूरा सिस्टम ही सारा का सारा, हमने तो बिल्कुल जीरो मीटर से तो हमने हर चीज नहीं बनाई है ना, हमने तो सारी चीजें खरीदी है, बनी बनाई खरीदी है, तो ये हमने सबसे मदद ली हुई है, लिहाजा ये तो मसला हल हो गया कि दूसरे लोग मदद कर सकते, क्योंकि खुदावंद मुताल ने इंसान को इख्तियार दिया है, पावर दिया है, अगर जो उसका पावर देना वो शुआओं की तरह है, जब तक उसकी शुआएं चल रही है उसने पावर दिया है, जैसे उसने अपनी शुआओं को डिस्कनेक्ट कर दिया तो वो चीज जीरो हो जाएगी। खूब दूसरा जो यानी जो पहला सवाल था, हम उसको दूसरे मरहले में जवाब दें। खूब हम तो अभी को नमाज में पढ़कर आए कि सिर्फ तुझी से मदद को तलब करते हैं, खूब जब तुझी से मदद को तलब करते हैं तो अब हमने जब बच्चे से ये कहा कि तुम पानी दो तो हमने दूसरे से मदद को तलब किया, खूब ये तवज्जो करें, यानी ये तौहीद इस्तेआनी के साथ किस तरह इसको मैच करेंगे, असल क्वेश्चन ये है। तौहीद इबादी तो वाज़ह है कि भाई इबादत से वजह खुदा के लिए किसी और की इबादत नहीं है, तो ये तौहीद इबादी हो गया। तौहीद इस्तेआनी यानी सिर्फ और सिर्फ मदद को तलब करो अल्लाह से, और हम तो सुबह से शाम तक दूसरों से मदद तलब कर रहे होते हैं, भाई ये कर दो वो कर दो, अच्छा जरूरी नहीं कि इंसान बोले ये कर दो वो कर दो, हम दुकान से बहुत सारी चीजों को लेकर आए तो हमने उससे मदद ली,
उसूलन तो हमें घर में, घर में भी नहीं, घर भी जो किसी का बनाया हुआ है, उसूलन तो हमें बयाबान में हाथ पे हाथ रखकर बैठ जाना चाहिए। अब जो खुदा दे सही, जो ना दे वो ना दे, मसलन तो ऐसा तो कतर नहीं है। तो फिर ये इसको किस तरीके से हम इसको, यानी इस कंसेप्ट को किस तरीके से सही करेंगे। खूब, आप लोग इतनी जहमत उठाते हैं, इंशाल्लाह खुदा आपकी और मेरी मुख्तसर सी जहमतों को अपनी बारगाह में कबूल करें इंशाल्लाह। तवज्जो करें कि आपकी खिदमत में अर्ज किया था मैंने तौहीद अफ़ाली। क्या थी तौहीद अफ़ाली? पिछले ज़ाहिर लेक्चर में मैंने बयान किया था तौहीद अफ़ाली क्या थी। तौहीद अफ़ाली ये थी कि तौहीद अफ़ाली ये थी कि जितने भी काम हो रहे हैं इन सब का एंड कौन है? खुदा की ज़ात है। सही ना, यही तौहीद अफ़ाली का खुलासा है ना। यानी देखिए, आग जो हरारत है, आग जो गर्म है, उसको हरारत किसने दी? खुदा ने दी। रोटी मेरा पेट भर रहा, रोटी मेरा पेट भर रही है, तो इस रोटी में ये पेट भरने की तासीर किसने डाली? खुदावंद मुताल ने। पानी जो मेरा, मेरी प्यास बुझा रहा है, पानी, ये पानी में प्यास बुझाने की ताकत किसने डाली? खुदा ने डाली। तो ये कहते हैं तौहीद अफ़ाली, ना सब चीज कनेक्ट है खुदा से। इसी तरह इंसान, मैं अगर कोई काम कर रहा हूँ, आप कोई काम कर रहे हैं, हजारों लोग जो काम कर रहे हैं, बिलाखिर खुदा ने कुदरत दी है, खुदा ने ताकत दी है, खुदा से कनेक्टेड है, जिस तरह की तभी मैंने आपकी खदमत बयान किया। तो लिहाजा मेरे सारे के सारे और दुनिया के सारे काम पलट जाते हैं किसकी तरफ? खुदा की तरफ। सारे के सारे काम खुदा की तरफ पलट जाते हैं कि जिसकी मैंने जो एक सवाल आया था उसको मैंने सवाल जब कि इसमें डाला था मैंने कि अच्छे काम सारे खुदा की तरफ पलटते हैं, बुरे काम जो खुदा की तरफ नहीं पलटते, इसकी वजह मैंने सवाल जवाब के उसमें तफसील से बयान की। खूब, ये बस आपने मुलाहिज़ा कि इसको कहते हैं तौहीद अफ़ाली। खूब तवज्जो करें, तौहीद अफ़ाली को अगर हम देखते हैं तो खुदा के एंगल से देखते हैं, तौहीद इस्तेआनी बंदे के एंगल से देखते हैं। तौहीद अफ़ाली, ये तौहीद अफ़ाली बयान की मैंने आपने, सही। तौहीद अफ़ाली खुदा की तरफ से कनेक्ट, खुदा की तरफ से है। तौहीद इस्तेआनी बंदे की तरफ से है। ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, क्योंकि सारे के सारे फेल कुदरत ताकत खुदा की है, तो तौहीद अफ़ाली हो गया। अब क्योंकि सारा का सारा काम उससे है, तो मुझे मदद भी सिर्फ और सिर्फ उसी से लेनी है, तो ये हो जाएगी तौहीद इस्तेआनी। अब क्योंकि खुदावंद मुताल ने मुझे ये परमिशन दी है, ये परमिशन दी है, 110% परमिशन दी है, कोई शक नहीं है इसमें कि मैं अपने कामों में दूसरों से मदद ले सकता हूं, वरना दुनिया नहीं चल सकती थी। यानी हर शख्स के लिए वाजिब था, खुद गंदुम बोए, खुद जो है वो गंदुम निकाले, खुद आटा बनाए, खुद रोटी बनाए और खाए। ये तो सिर्फ एक रोटी की मिसाल दी है मैंने, वो भी गंदुम का बीज भी कहाँ से आएगा कि उसको मैं जमीन में डालूं और जमीन में बोऊं मैं उसको, वो भी कहाँ से आएगा। लिहाजा इसमें कोई शक नहीं है कि इंसान एक दूसरे से मदद को तलब करना जायज है। फिर इयाका नस्तईन का मतलब क्या हो गया? इयाका नस्तईन का मतलब ये हो गया कि दर हकीकत जो मदद देने वाला है वो खुदा की जात है। ये खुदावंद मुताल ने मेरे लिए जरिए बनाए, इसी को तवक्कुल भी कहते हैं, इसी को तवक्कुल भी इसी को कहते हैं। यानी इंसान अपने ईमान को इतना स्ट्रांग करेगा, ऑटोमेटिक इंसान तवक्कुल, इंसान के लिए बाकी सारे लोग हीच हो जाएंगे, कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ जरिए हैं, रास्ते हैं, वो जो असल जात है वो खुदावंद मुताल की जात है। तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया, बस तौहीद अफ़ाली खुदा के एंगल से है, तौहीद इस्तेआनी बंदे के एंगल से है। लेकिन यहां पर दूसरे लोगों से मदद करना, मदद मांगना कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है तौहीद इस्तेआनी के साथ। क्यों? इसलिए कि अगर मैं बंदे, दूसरे बंदों से अगर मैं मदद को तलब कर रहा हूं, तो उसको मुस्तवजो करें,
ये तवज्जो करें, जब मैं बंदों से मदद को तलब कर रहा हूं तो मुस्तकिल नहीं मानता हूं उसको, मैं एक सबब मानता हूं। इसी वजह से ये जो अहले बैत अतहार को हम वसीला मानते हैं, या अहले बैत अतहार जब जो मांगते हैं, उसका फलसफा भी बेआईनी ही यही है। और उलमा ने यही जवाब दिया कि आया अमीरुल मोमिन सलामुल्लाह अलैहि से मांग सकते हैं या नहीं मांग सकते, इमाम जमाना सलामुल्लाह अलैहि से मांग सकते हैं या नहीं मांग सकते। उलमा कहते कि अगर आप इसको इनको मुस्तकिल नहीं मानते, और कोई मोमिन नहीं मानता मुस्तकिल, कोई मोमिन इनको मुस्तकिल नहीं मानता, बल्कि खुदावंद मुताल ने, बल्कि मुमकिन है ये कहा जा सके खुदावंद मुताल ने असल इनको वास्ते फैज करार दिया है, असल इन्हीं के जरिए से मांगो, अगर ये ना होते तो खुदा कुछ भी खल्क ना करता, खुदा ने इनको मकाम दिया है, अजमत दी है। लेकिन वही वाली बात है, ये तूल में है, तूल में यानी हम हैं, हमारे ऊपर आयमा है, और आयमा के ऊपर खुदावंद मुताल है, वो जो जात है खुदावंद मुताल की जात है, जिसने सबको अपनी इनायतों से, अपनी इनायत, अपनी इनायतों की शुआओं से खुदा ने सबको कनेक्ट किया हुआ है। किसी पर खुदा की इनायत की शुआएं ज्यादा है, मोहम्मद आले मोहम्मद अली मुसलाम, और किसी पर जो कम है जैसे हम। लेकिन अगर हम मुती अगर बन जाएं, अगर हम खुदा की इताअत करने वाले बन जाएं, तो मैं ये नहीं कहता कि हम इमाम बन जाएंगे, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, लेकिन ये है कि फिर हमारी तरफ शुआओं का जो रेज है वो ज्यादा हो जाएंगी। बस नतीजा वाजे हो गया कि अल्लाह ही से मदद, बस बिल्कुल वाजे हो गया कि अल्लाह ही के लिए सिर्फ इबादत है, और अल्लाह ही से सिर्फ मदद को तलब किया जाएगा। अल्लाह के लिए सिर्फ इबादत है इसलिए कि ये इबादत सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए, किसी और के लिए नहीं है, इसमें डायरेक्टली सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए, किसी और के लिए नहीं। लेकिन मदद को तलब करना ये जो हम किसी और से भी कर सकते हैं, लेकिन हम उनको भी उन्होंने वसीला करार देते हैं। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।